हेलो दोस्तों, आपने अपनी लाइफ में कभी न कभी ऐसा जरूर नोटिस किया होगा कि किसी स्कूल कॉलेज के फंक्शन पे आप या कोई और माइक पे बोल रहे हैं, तभी अचानक से लाउड स्पीकर से बहुत जोर की ऐसी स्क्रीचिंग बीप हाई पिच की लाउड आवाज आने लगती है और सभी अपने अपने कान बंद कर लेते हैं। इसके अलावा अगर एक ही रूम में आप अपने मोबाइल फ़ोन से दूसरे फ़ोन पे स्पीकर ऑन करके बात करते हैं तो उसमें भी इसी तरह की जोर की लाउड एनोइंग आवाज़ आने लगती है। तो ये नॉइस क्या है और ऐसा क्यों होता है, तो इसी के बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो बने रहिए मेरे साथ। मेरा नाम है आशु और आपका मेरे इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये जो माइक में और मोबाइल फ़ोन में जो हाई पिच की साउंड आती है, इस फिनोमेना को हम कहते हैं ऑडियो फीडबैक या फिर लार्सन फीडबैक। ऐसा इस तरह से होता है जैसे मान लें कि एक माइक है, उस पर आप बोल रहे हैं और पास में ही स्पीकर है जिससे आपकी आवाज़ लाउड होकर निकल रही है एम्पलीफायर की मदद से। तभी कुछ ऐसा हुआ कि आप थोड़ी जोर से बोले या फिर स्पीकर की वॉल्यूम बढ़ा दी गई और अचानक से वो लाउड आवाज़ आने लगा। ये इसलिए हुआ कि आप जो माइक पे बोल रहे थे और स्पीकर की वॉल्यूम बढ़ा दी गई, उससे आपकी आवाज़ जो स्पीकर से लाउड होकर निकल रही थी वो और लाउड होने से वापस माइक्रोफोन तक पहुँचने लगी। तो माइक्रोफोन में पहुँची हुई स्पीकर की साउंड और लाउड होकर स्पीकर से निकली, फिर स्पीकर की और ज़्यादा लाउड आवाज़ माइक तक पहुंची और फिर माइक में पहुंची लाउड साउंड स्पीकर में और ज़्यादा लाउड हो गई। इसी तरह से एक सेम आवाज़ का लूप बन जाता है और इसी लूप की वजह से एक नई हाई पिच फ्रिक्वेंसी की साउंड क्रिएट हो जाती है जो हमें काफ़ी अननोइंग लगती है। इसे ख़त्म करने के लिए फिर हमें या तो माइक पे धीरे से बोलना होता है या फिर स्पीकर की आवाज़ घटा दी जाती है जिससे कि स्पीकर की साउंड माइक तक ना आए। इसी तरह मोबाइल में भी होता है। एक ही रूम में खुद के ही दो फ़ोन को कॉल करें और जैसे ही आप बोलेंगे हेलो हेलो और स्क्रीचिंग आवाज़ आनी स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ भी वही फीडबैक हो रहा है। आपकी आवाज़ दोनों फ़ोन के माइक में गई और दोनों फ़ोन की स्पीकर से आपकी आवाज़ निकली और फिर से माइक में गई, फिर स्पीकर, फिर माइक और लूप बन गई और हाई पिच आवाज़ आनी स्टार्ट हो गई। दोस्तों, ज़रूरी नहीं है कि ये आवाज़ सिर्फ बोलने पे ही हो। अगर स्पीकर माइक के नज़दीक हो और बस माइक थोड़ी नॉइजी कैच कर ले तो भी ये साउंड निकलना शुरू हो सकता है। मतलब यहाँ एक बात साफ निकल के आ रही है कि ऐसा तभी होता है जब माइक्रोफोन तक खुद के स्पीकर की आवाज़ वापस पहुंच जाती है। तो यही ये ऑडियो फीडबैक को रोकने का तरीका भी है कि माइक और स्पीकर को इस तरह रखा जाए कि माइक तक स्पीकर की आवाज़ ना पहुंचे। जैसे माइक पीछे हो और स्पीकर फ्रंट फेस किए हुए लेफ्ट राइट में हो। इसके अलावा माइक पे भी डिपेंड करता है। अगर ये ओमनी डायरेक्शनल है तो हर तरफ की आवाज़ को कैप्चर करेगा और अगर यूनी डायरेक्शनल है तो सिर्फ आपकी आवाज़ को कैप्चर करेगा, बाकी आवाज़ को इग्नोर करेगा। तो दोस्तों, ये सब बैलेंस भी डिपेंड करता है कि स्पीकर की प्लेसमेंट कैसी है और उसकी वॉल्यूम कितनी है और माइक कहाँ है और उसमें आप कितनी ज़ोर से बोल रहे हैं। तो अगर ये बैलेंस ठीक रहा तो अच्छा है और नहीं है तो दोस्तों, आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो ऐसी वीडियोस के लिए प्लीज़ लाइक दिस वीडियो और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को क्लिक करना भी ना भूलें। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।